हे गाइस, क्या आपको पता है कैंप फायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड के एनिमे का सीजन 2 का हिंदी डब कंफर्म हो चुका है। क्रंची रोल ने खुद कंफर्म किया है कि इसका हिंदी डब 12 नवंबर से क्रंची रोल पर स्ट्रीम करना स्टार्ट कर दिया जाएगा, यानी आप इसे नेक्स्ट वीक से ही एंजॉय कर पाओगे। एंड इस एनिमे में टोटल 12 एपिसोड होंगे एंड हर हफ्ते इसका एक एपिसोड रिलीज किया जाएगा। तो अब बात करते हैं इसके तमिल एंड तेलुगु डब की। तो उसे 3 दिसंबर से क्रंची रोल पर स्ट्रीम कर दिया जाएगा।